वेलकम बैक टू हीलिंग विद एक बार फिर से मैं डॉक्टर रुचि शेयर करने वाली हूँ आप सभी के साथ अपने आज के इस वीडियो में सीतोपलादी चूर्ण को बनाने का तरीका। बहुत इफेक्टिव दवाई है। इसके ऊपर मैंने पहले भी एक वीडियो बनाया हुआ है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। ऊपर आई बटन पे क्लिक करिएगा तो भी वहाँ आपको उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा। उस वीडियो में मैंने आपको तमाम जानकारी देने की कोशिश की है सीतोपलादी चूर्ण से जुड़ी हुई कि किस कंडीशन में आपको लेना है, किसको लेना है, किसको नहीं लेना है, साथ में कौन से इंग्रेडिएंट्स हैं, इंग्रेडिएंट्स में ऐसी कौन सी प्रॉपर्टी है जो आपको आपके लिए लाभदायक है। साथ में डोजेस के बारे में मैंने बताया है कि एज वाइज कैसे इसका डोज घटता है या बढ़ता है। तो कंप्लीट जानकारी आपको सीतोपलादी चूर्ण की वहाँ मिल जाएगी, आप ज़रूर उसे चेक कर लें। इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि सीतोपलादी चूर्ण को बनाया कैसे जाएगा, क्योंकि बहुत सिंपल से इंग्रेडिएंट से ये बन जाती है और बहुत आसानी से बन जाने वाली दवाई है, बहुत इफेक्टिव भी है। ट्यूबरकुलोसिस जैसी बीमारी में जिसमें एंटी ट्यूबरकुलर मेडिसिन की वजह से बहुत सारे साइड इफेक्ट्स आपकी बॉडी में होते हैं, अगर उसमें आप सीतोपलादी चूर्ण भी साथ में लेते हैं तो बहुत आपको रिलीफ मिलेगा। साथ ही सीजनल चेंजेस की वजह से जो एलर्जीज होती हैं बच्चों में या बड़ों में, उसमें बहुत अच्छा आपको रिलीफ मिलेगा अगर आप सीतोपलादी चूर्ण यूज़ करते हैं। आपके डाइजेशन को इम्प्रूव करेगा, एंटी इन्फ्लेमेटरी है तो ब्रोंकाइटिस, एस्थमा, टॉन्सिलाइटिस ऐसी सारी प्रॉब्लम्स में भी बहुत अच्छा काम करता है। इम्यूनिटी को बढ़ाता है, तो आप इसे किसी भी उम्र के व्यक्ति को दे सकते हैं। वो वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा जिसके बारे में मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है, क्योंकि उसमें डिटेल में आपको सीतोपलादी चूर्ण के बारे में जानकारी दी गई है। तो इसे बनाकर आप स्टोर करके अपने घर में रख सकते हैं और जब भी ज़रूरत पड़े आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। इन्फॉर्मेशन अगर आपको पसंद आती है, वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो हौसला अफजाई के लिए लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, इसे शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि दूसरों को भी इससे लाभ मिले। मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा अगर आपको कंटेंट अच्छा लगता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, देख लेते हैं कि ये दवाई जो है सीतोपलादी चूर्ण कैसे बनेगा। तो सीतोपलादी चूर्ण को बनाने के लिए जो चीज़ें हमें चाहिए आप उसे लिख सकते हैं। आप लिख के रख लेंगे तो आपको बनाने में आसानी होगी। जो चीज़ हमें चाहिए वो है दालचीनी, इलायची, पिपली, वंशलोचन, मिश्री। ये सारी चीज़ें हम लेंगे 1:2:4:8:16 के रेशियो में, यानी कि दालचीनी हम लेंगे 10 ग्राम, इलायची लेंगे 20 ग्राम, पिपली लेंगे 40 ग्राम, वंशलोचन लेंगे 80 ग्राम, मिश्री लेंगे 160 ग्राम। तो मेजरमेंट का ध्यान ज़रूर रखें, जिस मात्रा में जो चीज़ बताई गई है उसी मात्रा में उस चीज़ को लें। अगर आपको दवाई ज़्यादा बनानी है तो जो भी मात्रा जिस चीज़ की बताई गई है उसको जस्ट डबल कर लीजिए। तो यहाँ ये मात्रा का ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब हमको करना ये है कि पिपली, इलायची और दालचीनी तीनों को एक दिन अच्छी धूप दिखा देंगे आप एक दिन के लिए। इसके बाद सारी की सारी पांचों चीज़ों को आपको मिक्सर ग्राइंडर में डालकर बहुत अच्छी तरीके से महीन बारीक पीस लेना है। जितना भी बारीक आप पीसेंगे उतना अच्छा रहेगा। और फिर आप इसे एयर टाइट कंटेनर में करके महीनों रख सकते हैं। बस आपको हवा से इसे बचाना है, नहीं तो दवा ख़राब हो जाएगी। तो ये था तरीका जिस तरीके से आप सीतोपलादी चूर्ण को घर में आसानी से बना सकते हैं। वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक स्टे हेल्दी एंड स्टे फिट।